السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبارك عليه محترم حاضرین گرامی آج کے اس ہفتہ واری درس میں ہمارا ٹاپک ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی 15 عظیم خوبیاں اور صفات یوں تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی مکمل خوبیوں سے اچھائیوں سے اور ہر قسم کی اچھی صفات سے بھری ہوئی ہے لیکن ان ساری خوبیوں کا ساری صفات کا تذکرہ ایک مجلس میں کرنا ممکن بھی نہیں ہے اس لیے کہ ایک تو وہ بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہیں اور دوسرے یہ کہ مجلسیں مختصر ہوتی ہیں اس لیے اس اختصار کا خیال رکھتے ہوئے ہم نے 15 عظیم خوبیاں منتخب کی ہیں اور انشاءاللہ انہی صفات اور خوبیوں پر بات ہوگی لیکن اس سے پہلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کی ایک ہلکی سی جھلک میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ان عظیم خوبیوں کا ہم تذکرہ کیوں کریں ان صفات کا تذکرہ ہمیں کیوں کرنا چاہیے کیوں قربانی کے موقع سے عید الاضحیٰ کے موقع سے اور دیگر مواقع پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہوتا ہے نمبر ایک اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خلیل اللہ ہیں اللہ کے خلیل ہیں اللہ نے انہیں اپنا دوست کا اپنا خلیل کا وَاتَّخَذَ اللَّهُ ابراہیم خلیلا اللہ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا خلیل بنا لیا دوسری وجہ کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام امام الناس ہیں لوگوں کے امام ہیں اللہ نے فرمایا انی جاعلوک للناس اماما بے شک ہم آپ کو لوگوں کا امام بنانے والے ہیں تیسری وجہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ابو الانبیاء ہیں نبیوں کے باپ ہیں آپ دیکھیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی انہی عظیم خوبیوں اور انہی عظیم صفات کی وجہ سے اللہ نے انہیں امام بنایا جیسا کہ اللہ نے فرمایا وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب سارے امتحانات اور آزمائشوں میں کامیاب ہو گئے تو اللہ نے کہا کہ میں آپ کو لوگوں کا امام بنانے والا امام الناس ہو گئے تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وَمِن ذُرِّيَّتِي اے اللہ میری نسل میں سے بھی لوگوں کو تو لوگوں کا امام بنا دے بہت سو کو تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس سوال کے جواب میں اللہ نے فرمایا قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِ الظَّالِمِينَ کہ ظالموں سے میرا ایسا کوئی وعدہ نہیں ظالموں سے ایسا میرا کوئی وعدہ نہیں ہے لیکن آپ دیکھیں کہ جو نیک تھے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل میں ان تمام نیک لوگوں کو اللہ نے عظیم بنایا اسی لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نبوت اور رسالت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان میں محصور ہو گئی قید ہو گئی باہر کہیں اور بھی کسی جو ہے انسان کو اللہ نے نبی اور رسول نہیں بنایا جو بھی نبی اور رسول ہیں سب کے سب کہاں سے ہیں ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے سارے کے سارے انبیاء ابراہیم علیہ السلام کے بعد کے سب کے سب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل کے ہیں شروع سے لے اسحاق یعقوب اور یعقوب کے بعد یوسف اس کے بعد سلیمان داؤد موسیٰ عیسیٰ اور پھر اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سے بعد میں اخیر میں چل کر کے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی لیے ابو الانبیاء کہا جاتا ہے نبیوں کے باپ ہیں ان کی نسل میں جتنے انبیاء آئے رسول آئے پیغمبر آئے کسی اور کی نسل میں اتنے انبیاء پیغمبر اور رسول نہیں آئے وجہ نمبر چار ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے ہم سب کے لیے اسوہ حسنہ قرار دیا جیسے اللہ نے ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ایسے اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا قَدْ كَانَتْ لَكُمْ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے یہ اعزاز یہ تمغہ یہ اوارڈ صرف اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کیا ہے
ये चौथी वजह। पांचवी वजह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इत्तबा करने का अल्लाह ने हुक्म दिया। हम सबको किसकी इत्तबा करनी है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म दिया, थुम्मा औहैना इलैका अन इत्तबि मिल्लत इब्राहिम हनीफा। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर हमने आपकी तरफ वही की कि आप किसके दीन को फॉलो करें? इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन को। नंबर छः, सारे मजाहिब वाले, दुनिया के अंदर जितने मजाहिब पाए जाते हैं तकरीबन आप देखें सारे मजाहिब वाले इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने से जोड़ते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने से जोड़ते हैं। यहूदी कहते इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी थे, ईसाई कहते इब्राहिम अलैहिस्सलाम ईसाई थे, और मुशरिकीन अपने से जोड़ते हैं, मुसलमान अपना उन्हें कहते हैं। तो अल्लाह ने क्या कहा? मा काना इब्राहीम यहूदियं वला नसरानियं वलाकिन काना हनीफा मुस्लिमा वमा काना मिनल मुशरिकीन। तो ये छठा पॉइंट, छठी अजमत हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कि दुनिया के सारे मजाहिब वाले इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने मजहब से और अपनी जो है कौम से जोड़ने की कोशिश करते हैं। ये अलग बात है कि उनका जोड़ना दुरुस्त है कि दुरुस्त नहीं है। नंबर सात, अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ से दिफा किया है, डिफेंस किया है। जब यहूदियों ने कहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी थे, अल्लाह ने कहा इब्राहिम यहूदी नहीं थे। ईसाइयों ने कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ईसाई थे, अल्लाह ने कहा नहीं इब्राहिम अलैहिस्सलाम ईसाई नहीं थे। मुशरिकीन ने कहा ये हम में से थे, अल्लाह ने फरमाया वमा काना मिनल मुशरिकीन, वो मुशरिकों में से नहीं थे। कौन थे? मा काना इब्राहिम यहूदियन वला नसरानिया वलाकिन काना हनीफा मुस्लिमा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम हनीफी मुसलमान थे, यानी तमाम बातिल अदियान और मजाहिब से कट करके एक अल्लाह की तरफ माइल हो जाने वाले, झुक जाने वाले थे। तो अल्लाह ने उनकी तरफ से दिफा किया है। और अजमत नंबर आठ, उनके नाम पर मुकम्मल एक सूरा कुरान मजीद के अंदर है, और दीगर कई सूरतों में अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया है और कई मकामात पर तफसीली तज़किरा किया है। ये है अजमत हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। इसीलिए हमारे ऊपर ये वाजिब है, लाजिम है कि हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में जानें, पढ़ें और उनकी खूबियों और उनकी सिफात का तस्करा करें कि किन खूबियों की बुनियाद पर अल्लाह ने उन्हें इतना अजीम मकाम दे दिया कि खलीलुल्लाह कह दिया उनको, अल्लाह के खलील ने और लोगों का इमाम बना दिया, अबुल अंबिया, और जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें उसवे हसना करार दिया है। ये हमें सिफात और उनकी खूबियां जाननी चाहिए ताकि हमें पता चले कि किन बुनियादों पर अल्लाह ने उन्हें इतना ऊंचा मकाम अता किया। अब आइए खूबियों और सिफात को देखते हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सबसे पहली खूबी और सबसे पहली सिफत क्या है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद के आलमबरदार और शिर्क से बराअत करने वाले थे। आप देखें जिस जमाने में इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे, कोई भी एक अल्लाह की इबादत करने वाला नहीं था, कोई एक भी नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने रब का तआरुफ हासिल किया, रब की मारिफत हासिल हुई, और उन्होंने कौम को देखा कि कौम के लोग जो है फला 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 चीज़ों की इबादत करते हैं। तो कौम वालों को समझाने के लिए एक मर्तबा कहा ये सितारा मेरा रब है, वो डूब गया, कहा मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता। और फिर कौम को वालों को समझाने के लिए कहा ये चांद मेरा रब है, वो भी डूब गया, तो कहा मेरे रब ने मुझे हिदायत नहीं दी तो मैं गुमराहों में से हो जाऊंगा। सूरज निकला, सूरज के बारे में कहा ये मेरा रब है सबसे बड़ा है, वो भी डूब गया, तो कहा क्या ऐलान किया, या कौमी इन्नी बरी मिम्मा तुशरिकून, ऐ मेरी कौम के लोगों बेशक मैं बरी हूं, अलग हूं तमाम चीजों से जिनको तुम अल्लाह के साथ शरीक करते हो। फिर क्या किया, ऐलान किया अपनी तौहीद का, ऐलान किया शिर्क से बरात का, ऐलान किया इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फ़तरा अस्समावाति वल अर्ध हनीफा वमा अना मिनल मुशरिकीन। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद के बारे में उन्होंने किस किस दीन पर हैं, वो उनका अकीदा क्या है, उनका मजहब क्या है, उनका मसलक क्या है, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खुल करके इसका ऐलान किया। तौहीद के आलमबरदार थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तौहीद का झंडा लेकर के पूरी कौम और पूरे लोगों में उन्होंने तबलीग की इसका। और साथ ही सिर्फ तौहीद बताना काफी नहीं है बल्कि तौहीद का अपोजिट शिर्क, इसके बारे में भी बताना है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तौहीद भी समझाया और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने शिर्क से बरात का ऐलान किया। क्या कहा, बेशक मैंने अपना चेहरा उस जात की तरफ फेर लिया जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया है, और वमा अना मिनल मुशरिकीन, मैं शिर्क करने वालों में से नहीं हूं।
ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पहली सिफत कि वो तौहीद के अलमबरदार हैं और शिर्क से बरात का इजहार करने वाले हैं। दूसरी सिफत, तौहीद के दाई हैं और तौहीद के मुबल्लिग हैं। एक तो है इजहार, आप बता रहे हैं लोगों को, और एक है कि उसकी तरफ बुला रहे हैं। दोनों में फर्क। पहली सिफत मैंने कहा कि वो इजहार भी करने वाले थे तौहीद का और शिर्क से बरात का। दूसरी सिफत क्या है? तौहीद की तरफ बुलाने वाले, तौहीद की तरफ जो है तबलीग करने वाले थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम। बादशाह ने पूछा, सुना तुम किसी और की इबादत करते हो? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ। कहा, तुम्हारा रब कौन है? क्या कहा? रब्बी अल्लज़ी युही व युमीत, मेरा रब वो है जो जिंदा करता है मारता है। ये गोया कि इजहार भी कर रहे हैं, बुला भी रहे हैं, तौहीद की तरफ बुला भी रहे हैं, इजहार भी कर रहे हैं। कहा, मेरा रब वो है जो जिंदा करता है मारता है। कहा, अगर ये बात है तो मैं भी जिंदा करता हूँ मारता हूँ, मैं भी जिंदा करता हूं मारता हूं। आपने क्या सुना है? किसको बुलाया? दो कैदियों को। क्या किया? बस, हाँ, जिसके बारे में कत्ल का फैसला होने वाला था उसको छोड़ दिया, और जो बरी था उसको मरवा दिया। कहा, देखो यह जो कत्ल किया जाने वाला था मैंने इसको जिंदगी दे दी, और जिसको जिंदगी मिलने वाली थी मैंने उसको मरवा दिया। मौत और हयात तो मेरे हाथ में भी है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम समझ गए ये अजीब है, थोड़ा दिमाग का टेढ़ा है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने स्विच किया, एंगल घुमाया। अच्छा, फइन्नल्लाह याती बिश्शम्सि मिनल मशरिक, ये है रब, ये है तौहीद कि आप माने सूरज का रब अल्लाह है, वही निकालता वही डुबाता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा सूरज, मेरा रब सूरज को रोजाना मशरिक से निकालता, फाती बिहा मिनल मगरिब, तू अगर रब है तो सूरज को मगरिब से निकाल दे, क्योंकि रब का ये काम है। अगर तेरा ये दावा है तू भी ये काम कर दे। फबुहित अल्लज़ी कफर, काफिर हक्का बक्का हो गया। उसके पास कोई जवाब नहीं था। क्यों? इसलिए कि उसको पता चल गया इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वो गेम खेल लिया कि जिसका हल मेरे पास कोई नहीं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद के दाई थे, मुबल्लिग थे, तौहीद की तरफ बुलाने वाले थे। और वमन अहसनु कौलन मिम्मन दाअ इलल्लाह, उस शख्स से ज्यादा अच्छी बात किसी की नहीं हो सकती जो अल्लाह की तरफ बुलाने वाला। इस एतबार से भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम अजीम थे और उनकी एक बड़ी खूबी थी। सिफत नंबर तीन, तबलीग के रास्ते में बेहतरीन तदाबीर और तरीके इख्तियार किए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, बेहतरीन। अभी आपने देखा नमरूद के सामने किस तरीके से बेहतरीन रास्ता उन्होंने इख्तियार किया समझाने के लिए। अपने अब्बा के सामने डायरेक्ट नहीं कहा, बुझाने गलत है, पहले क्या कहा? या अबती, ऐ मेरे प्यारे अब्बा, अब्बू जान, मुझसे मोहब्बत करने वाले मेरे अब्बा, मेरे बाप, सुनिए ये जो आप सब काम करते हैं ना ये गलत है, ये गलत है, छोड़ दीजिए। बाप डांट रहा है फिर भी जो है उसी मोहब्बत भरे अंदाज में जवाब दे रहे हैं। और कौम वालों को समझाने के लिए कितनी बेहतरीन तदबीर इख्तियार की इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कि सारे लोग चले गए। इब्राहिम से भी कहा तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, नहीं, इन्नी सकीम, में बीमार हूं, जाओ। ये तदबीर, तदबीर है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तदबीर इख्तियार, असबाब इख्तियार कर रहे हैं, ये झूठ नहीं था। तौरिया इसे बोलते, तौरिया इसे बोलते। जैसे बाज दफा कोई पूछे आपसे, आपने नमाज पढ़ ली? हां पढ़ ली। अब कौन सी पढ़ी? नमाज तो पढ़ी है ना। अब मगरिब की पढ़ी है कि इशा की पढ़ी, आप किसके बारे में पूछ रहे थे? वो वाजे नहीं था। आपने पूछा नमाज पढ़ी है? हाँ पढ़ी। अब कोई ना कोई नमाज तो पढ़ी है मुसलमान ने, तो नमाज पढ़ी है। इसे तौरिया बोलते हैं कि आपकी नीयत में कुछ और है, सामने वाले की नीयत में कुछ और है। तो बहरहाल, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बेहतरीन तदबीर इख्तियार की, कौम वालों से कहा इन्नी सकीम, बीमार हूं, फिर गए और एक किनारे से सारे बुतों को तोड़ दिया, एक को छोड़ दिया बड़े वाले को। क्यों छोड़ा उस पर हम आएंगे। हिकमत, मसलहत, तकाजा जिस चीज का था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वो रास्ता इख्तियार किया, इसलिए कि वो नबी थे, रसूल थे, और नबी और रसूल के पास दावत और तबलीग के सबसे बेहतरीन तरीके, तदबीरें होती हैं और रास्ते होते हैं जिसको वो इख्तियार करते हैं। नंबर चार, अल्लाह की जात पर कामिल यकीन और भरोसा और तवक्कुल। अल्लाह ने क्या कहा? وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल में बात आई तो कहा अल्लाह मेरे रब मुझे दिखा दे कि तू कैसे मुर्दों को जिंदा करेगा। तो अल्लाह ने कहा अवलम तुमिन, ईमान नहीं है? क्या कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने? काला बला, क्यों नहीं? बला सवाल हुआ था, ईमान नहीं है। जवाब क्या मिला? ईमान है बिला शुबा, कोई शक नहीं। फिर वलाकिन लियतमइन्न क़ल्बी,
ये सवाल इसलिए कर रहा हूं ताकि मेरा दिल मुतमईन हो जाए। इसे आइनुल यकीन बोलते हैं। एक हकुल यकीन, आपको बात बताई गई, साबित बात है, कुरान की बात है, हदीस की बात है, आपने मान लिया, ये हकुल यकीन है। एक है आइनुल यकीन कि आप आंखों से लाइव देख ले तो आपको और ज्यादा यकीन हो जाता। इसीलिए एक मोमिन बहुत अजीम होता है, क्यों? इसलिए कि वो अल्लाह को बिना देखे उसकी इबादत कर रहा है। आइनुल यकीन नहीं है, आंख से नहीं देखा आपने रब को, बस अल्लाह हरे रब ने कहा है तो मान रहा है। अल्लाह ने कहा जन्नत है, मान रहा है, जहन्नम है, इसी बुनियाद पर तो जन्नत और जहन्नम का फैसला होने वाला है कि ईमान है तो जन्नत, ईमान नहीं है तो जहन्नम। तुम्हारा ईमान ही अगर नहीं है कि अगर तुम्हें किसी चीज को, हर चीज को अगर देखने की तुम्हें जरूरत है तो फिर तुम मोमिन कैसे हो सकते हो? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल में बात आई तो ऐसा नहीं था कि उनको शक था अल्लाह की जात पर, कामिल यकीन, वलाकिन लियतमईन कल्बी, अल्लाह देखना इसलिए चाहता हूं ताकि दिल मुतमईन हो जाए। तो अल्लाह ने कहा फखुद अरबअतन मिन अत्तयर, जाओ चार परिंदे पकड़ो और पकड़ करके उनसे मानूस हो जाओ, देख लो, भाल लो कि ये सारे परिंदे, पहचान लो अच्छी तरीके से, उनसे मानूस हो जाओ, इतना पाल लो। अच्छा पाला, ثم جعل على كل جبل منهن جزء, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कहा हर परिंदे को ज़बह करो, बोटियां बनाओ, टुकड़े कर दो, मिक्स कर दो सबको, गोश्त बना करके, बोटियां करके सबको मिक्स कर दिया। कहा एक हिस्सा इधर, एक हिस्सा इधर, एक हिस्सा इधर, एक हिस्सा इधर, चारों हिस्से चार पहाड़ पर रख करके आ जाओ। आ गए, ثم ادعوهن, बुलाओ, बुलाया, यأتين كسايا, दौड़ते हुए आ जाएंगे, दौड़ते हुए आ गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कामिल यकीन, इसीलिए आप देखें इसी यकीन की बुनियाद पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वो तमाम काम अंजाम दिए जिस जिसका अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें हुक्म दिया, इसलिए कि उनका यकीन था मेरा रब मुझे जाए और बर्बाद नहीं करेगा। इसी बुनियाद पर इनकी अपनी बीवी हाजरा ने भी वही जवाब दिया था जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोड़कर आ रहे थे, सवाल किया था किसके भरोसे छोड़कर जा रहे हो, अल्लाहु अमरा का बिहादा, ये अल्लाह का हुक्म है, नाम हाँ, इदन ला युदय्युना, जाइए, फिर अल्लाह हमें जाए और बर्बाद नहीं करेगा। ये ईमान, ये यकीन एक मोमिन की जिंदगी में आ जाए तो फिर उसे दुनिया के सारे मसाइल, सारी परेशानियां, सारे मसाइब उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। ये कामिल यकीन और ईमान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में मौजूद था। नंबर पांच, अल्लाह के दीन और उसकी तबलीग के मैदान में बेखौफ थे, मसलहत से दूर थे। मसलहत हमारे यहाँ जैसे मसला, अरे मौजूदा दौर की मसलहत ये है कि थोड़ा सा उधर भी चलो, थोड़ा सा इधर भी चलो, थोड़ा सा इधर भी, चूचू का मुरब्बा बन जाओ, है नहीं? जैसे हमारे यहाँ बात जमातें करती हैं, नहीं, तौहीद के मामले में नो कंप्रोमाइज, चाहे आपकी जान ही चली जाए, जहां अल्लाह की तौहीद पर डाका डाला जा रहा हो वहां आप ऐसे लोगों से समझौता कर रहे हो, फिर आप अपने ईमान का जायजा लीजिए। अभी एक वीडियो सुन रहा था एक बड़े आलिमी दीन के, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क्या मतलब है? अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला। अब रहमान का मतलब क्या है? जिसकी रहमत की कोई इंतहा नहीं, जिसकी रहमत की कोई इंतहा नहीं है। और सवाल यह है कि वो जात जिसकी रहमत की कोई इंतहा, कोई एंडिंग नहीं है, वो रहमत करता भी है कि नहीं करता है? तो जवाब क्या मिला? अर रहीम, करता भी है। अर रहमान का मतलब जिसकी रहमत की कोई इंतहा नहीं। तो अब अगला सवाल आएगा कि वो मेहरबान है, रहमत है उसके पास, तो वो रहमत करता है कि नहीं करता? जवाब क्या मिला? अर रहीम, करता है। तो अर रहमान अर रहीम दो अलग अलग चीजें हैं, बल्कि आप ये कह लीजिए लाजिमो मलजूम भी हैं। एक साहब ने क्या लिखा तर्जमे में तफीमुल कुरान में कि जैसे आप अपनी जबान में गोरा चिट्टा बोलते हैं ना, अल्लाह की तौहीद को समझा रहे हैं, देखो जैसे आप अपनी जबान में गोरा चिट्टा बोलते हैं ऐसे अर्रहमान रहीम है। गोरा चिट्टा का मतलब क्या होता है भाई? खूबसूरत। आप अल्लाह के लिए इतनी लो लो लेवल की मिसाल बयान कर रहे हो जो आप अपने लिए भी बाज़ दफा पसंद नहीं कर सकते। अच्छा, इसको कोई और नहीं समझ पाया, जिसके पास इल्म नहीं है ना वो नहीं समझ पाया, हाँ मौली साहब ने बड़ी अच्छी मिसाल बयान की, चलो अच्छा है मान लेते। ये अल्लाह की तौहीद में खलल डालने वाली एक बात, ये तो ज़िमनन बात आई। तो मैंने तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेखौफ थे मसलहत से, नहीं नहीं अरे चलो कौम के लोग इबादत कर रहे, मैं भी कर लेता हूँ, क्या हर्ज, अब्बा बुत बना रहे, चलो मैं भी ला करके मिट्टी दे देता हूँ, गारा दे देता हूँ, बुत बना ले, क्या हर्ज है, बाप ही तो है,
काम तो करना है, उनकी खिदमत करना है, हो सकता है मेरी बात किसी दिन मान ले। जैसे हमारे यहां कहते लोग, नहीं नहीं मत बोलो कि मैं अहले हदीस हूं, क्यों लोग दूर हो जाएंगे। होने दो भाई, दूर होंगे, किसका नुकसान है। कहते मुसलमान को, अल्लाह ने मुसलमान कहा, वो भाई कौन सा मुसलमान, शिया भी मुसलमान अपने आप को कहते हैं, कौन से मुसलमान है आप। इसलिए पहचान आइडेंटिटी के लिए ये काम करना जरूरी है, वरना आप मुसलमान हैं तो कौन से मुसलमान हैं वो आप अपना जायजा लीजिए। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेखौफ थे, मसलहे से दूर थे, क्या किया, बड़े बुत को छोड़ दिया, सारे बुतों को तोड़ दिया। कौम के लोग आए, कालू समीना फतेह यज़कुरहुम यक़ालु लहु इब्राहिम, कहा भाई किसने किया, कहा हमने सुना एक नौजवान है इब्राहिम, उसका नाम है, उसी ने किया लगता है, ऐसी ऐसी बातें करता था हमारे बुतों के ताल्लुक से। कालू फातु बिही अला अयुनिन नास, कहा लेकर क्या लोगों के सामने पेश करो, ताकि लोग भी नजारा देखें कि हमारी बुतों की शान में, हमारे माबूदों की शान में गुस्ताखी करने वालों का अंजाम क्या होता है। लाए गए, कोई खौफ नहीं, चेहरे से कोई डर नहीं, इतना बड़ा मजमा, पूरी कौम एक तरफ, एक अकेला नौजवान एक तरफ, जिसने गलती भी की है लेकिन कोई डर नहीं, चेहरे से कोई परेशानी जाहिर नहीं, क्यों, इसलिए कि तौहीद पर है, सही दीन पर है, और पता है कि अल्लाह हमारे साथ। قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم, कहा तुमने किया ये, क्या कहा, بل فعله كبيرهم هذا, कहा नहीं बड़े वाले ने किया। अच्छा, जिसके दिल में डर हो ना वो ऐसा जवाब कभी नहीं दे सकता, कहा नहीं बड़े वाले ने किया है। ऐसे मौके पर कौम पूरी एक तरफ है, जबान तक नहीं हिलेगी आपकी, लेकिन अगर आप हक पर हैं, तौहीद पर हैं, तो फिर आप बेखौफ हो सकते। वला यखाफून लौमा लाइम, अल्लाह ने नेक लोगों की सिफात का तज़किरा किया है, तो कोई बोलता रहे बोलो, तुम गालियां दो हमको, लेकिन अल्लाह की तौहीद में खलल डालोगे, इससे बड़ी गाली क्या हो सकती है। तुम हमारे रब को गाली दो और तो जो है हम तुम्हें कुछ ना कहें, तुम्हारी सारी चीज़ों को हम कबूल करते हुए चले जाए, ये तो एक्सेप्टेबल नहीं है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बलफालहु कबीरुहुम हादा, ये बड़े वाले ने किया है। अच्छा, सिर्फ इतना ही नहीं कहा, बल्कि क्या कहा, फसअलूहुम, पूछ लो किसे, किसे, अरे वाह, पिछले साल सबक नहीं दिया था मैंने, पिछले साल सबक नहीं पढ़ाया था, पढ़ाया था, किससे पूछना है, नहीं भाई, फसअलूहुम, पूछो इनसे जो ये सब पढ़े हुए हैं, किससे पूछना था, जो टूटे हुए हैं उनसे पूछना है। कबीर एक को छोड़ा था, अल्लाह ने जमीर जमा की इस्तेमाल की, हुम फसअलूहुम, अगर बड़े वाले से पूछना होता तो अल्लाह कहता फसअलूहु, फसअलूहुम, पूछो इन सब से जो टूटे पड़े हैं, इन कानू सादिकीन, अगर ये सच्चे हैं, क्या कहना चाह रहे थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, कि ये बड़ा वाला ना गुस्से में आकर के इसने इन सबको तोड़ दिया है, कि मेरे होते हुए छोटे छोटों की क्या औकात है कि इनकी पूजा हो रही है, चलो तोड़ दो इनको, इसने तोड़ दिया इनको, और इन सारे जो टूटे पड़े पूछो इनसे ये जवाब देंगे। सारे लोग अपने मन में सोचने लगे, अरे तो बड़े काम की बात किया इसने, गलती भी कर रहा है, जवाब भी दे रहा है, पूछने के लिए कह रहा। कहने लगे इब्राहिम, तुम जानते तो हो कि ये नहीं बोल सकते, लकद अलिम तमा हाउला यंतिकून, तुम जानते तो हो कि ये बोल नहीं सकते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हाथ मौका लगा तो क्या कहा, फतअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफउकुम शयउन वला यदुरुकुम, शर्म नहीं आती, अल्लाह को छोड़कर ऐसी चीजों की इबादत कर रहे हो जो तुम्हारे लिए नफा नुकसान के मालिक नहीं है। उफ्फिल लकुम, अफसोस है तुम पर, वली मा तअबुदून मिन दूनिल्लाह, और जिनकी तुम इबादत कर रहे हो अल्लाह को छोड़कर उन पर अफसोस है। फला तअकिलून, अकल नहीं है, या अकल हो करके भी बेअकलों वाला और बेवकूफों वाला काम कर रहे हो। ये बेखौफी, ये निडर होना, और ये मसलहत से दूर। इब्राहिम अलैहि सलाम चाहते अपनी जान बचाने के लिए, हाँ हाँ ठीक है मैंने किया, अपनी गलती कबूल करता हूँ, माफ कर दो, ये कर दो, वो कर, कुछ भी बोल सकते थे भाई, झूठ भी बोल सकते थे, कुछ और कर सकते थे, लेकिन एक तरफ समझाया भी, हिकमत से काम भी लिया, और साथ ही साथ अपनी दावत भी उन लोगों पर पेश कर दी। और आप देखें कि वही उसी मजलिस में ऐलान भी किया गया, हर रिकूहु, ये हमारे माबूदों की शान में गुस्ताखी करने वाला, ये गुस्ताख इंसान, इसको पकड़ो, आग जलाओ और आग में इसको डाल दो। कोई खौफ नहीं इब्राहिम अलैहिस्सलाम, कोई खौफ नहीं भाई, छोड़ दो, माफ कर दो, ये कर दो, वो कर दो, नहीं करेंगे, मैं तुम्हारे गांव का हूं, तुम्हारे महल्ले का हूं, तुम्हारी कौम का हूं, छोड़ दो मुझको,
कुछ नहीं किया, एक जुमला तक नहीं, एक जुमला तक इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्तेमाल नहीं किया। क्यों? वही तौहीद, वही तौहीद, वही ईमान, वही अकीदा, वही तवक्कुल, वही अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर एतमाद, उसका नतीजा कैसे कैसे आपकी जिंदगी में आता है आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। डाल दिए गए, खुल्ला या नरुकूनी बर्दो सलामन अला इब्राहिम, ए आप तो ठंडी हो जा, सलामती वाली हो जा इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर। अल्लाह ने क्या कहा? वनजैना, हमने बचा लिया उनको, बचा लिया हमने उनको। इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में, सोचो आप आग में गए, एक लफ्ज, एक शिकवा तक जबान पर नहीं, चेहरे से खौफ का, डर का होना नजर तक नहीं आ रहा है। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, उनकी अजीम खूबी और अजीम सिफत है। नंबर छह, मुश्किल हालात पर सब्र करने वाले और आजमाइश में इस्तकामत का रास्ता इख्तियार करने वाले थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। कितनी मुश्किलात इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में आई, कितनी परेशानियां, कितनी आजमाइशें और कितनी तकलीफों से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को गुजरना पड़ा। हर एक मौके पर सब्र किया, इस्तकामत का रास्ता इख्तियार किया, डटे रहे, जमे रहे, कुछ और नहीं। आप देखें, बाप की तकलीफ पर सब्र किया, नमरूद की तरफ से आने वाली तकलीफ पर सब्र किया, कौम वालों के सामने दावत दी गई, कौम वालों ने डांटा, तकलीफें दी और कुछ किया, उस पर सब्र किया, अब्बा ने घर से निकाल दिया, उस पर सब्र किया, आग में जिंदा डाले गए, उस पर सब्र किया, औलाद के सिलसिले में ताखीर हुई, उस पर सब्र किया, खानदान से जुदा होना पड़ा, हिजरत पर मजबूर होना पड़ा, इस पर भी सब्र किया, बेटे को ज़बह किए जाने का फैसला आया अल्लाह का, उस पर भी सब्र किया। हर जगह इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में सब्र, हर जगह आप देखते जाओ एक एक चीज, और पता था कि ये सारी चीजें आजमाइश हैं, इम्तिहानात हैं, मुझे गुजरना है, इसलिए कि जो आजमा रहा है उसका मकसद मुझे मारना और तकलीफ नहीं देना, उसका मकसद सिर्फ आजमाना है। इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इन तमाम मुश्किल हालात में सब्र का रास्ता इख्तियार किया, आने वाली आजमाइशों पर इस्तकामत इख्तियार किया। वरना बड़े बड़े लोग ऐसे वक्त में अपने ईमान का कहीं सौदा कर लेते हैं, अपने ज़मीर का कहीं सौदा कर लेते हैं, कहीं और किसी चीज़ का सौदा कर लेते हैं। आज देखें हमारे यहाँ कैसे कैसे लोग हैं, 200, 500, 1000 रुपये पर अपना वोट बेच देते हैं, यानी वोट बेच देते हैं इलेक्शन से पहले वाली रात में, उस दिन वोटिंग से पहले वाली रात में माल तकसीम हो रहा है, चलो वोट जो है फला को देना था, समाज का तकाजा था, वक्त का तकाजा था, चलो इधर पार्टी से पैसा मिल गया, इधर इधर वोट दे दो। हम ऐसे हो गए, हम ऐसे हो गए अपनी तमाम तर चीजों को, हम फ्यूचर फ्यूचर नहीं देख रहे। फ्यूचर देखने का मतलब दूर अंदेश नहीं है, हम दूर नहीं देख रहे, हम यही देख रहे हैं, इसके आगे पर्दा पड़ा हुआ है। हमारा फायदा हो रहा है ना, चलो ठीक है फायदा हो रहा है, अभी फायदा ले लो, देखा जाएगा, देखा जाएगा। नतीजा यह है कि आप भी डूब रहे हैं, कौम भी डूब रही है, और आपको इस बात का अंदाजा भी नहीं है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अंदाजा था, इसीलिए वो सब्र करते गए और उन्होंने इस्तकामत का रास्ता इख्तियार किया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक अजीम खूबी, जो खूबी नंबर 7 है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करने वाले थे, अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करने वाले थे हजरत इब्राहिम अलैहि सलातु वस्सलाम। और तरबियत कहां से शुरू होती, कहां से शुरू होती? शादी के पहले से। हाँ, अच्छी बीवी का इंतखाब और अपनी औलाद के लिए अच्छी मां का इंतखाब, इब्राहिम अलैहि सलाम ने यह भी इंतखाब किया। और इंतखाब जब किया, औलाद नहीं हुई, तो दुआ क्या किया? रब्बी हबली मिनस सालहीन, ए मेरे रब मुझे नेक औलाद दे दे। ये तरबियत की एक शक्ल है कि अपनी औलाद की बेहतरी के लिए आप औलाद के पैदा होने से पहले भी दुआ करें और पैदाइश के बाद भी उसके लिए दुआ करते रहे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत की है, चाहे वो इस्माइल अलैहिस्सलाम हो, चाहे वो इसहाक अलैहिस्सलाम हो, और तौहीद के बारे में हमेशा वसीयत करते रहे। वसा बिहा इब्राहिम बनी ही व याकूब, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्लाम पर चलने की अपनी औलाद को वसीयत की और नसीहत की, और क्या कहा? या बनी या, ए मेरे बच्चों, इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन
बेशक अल्लाह ने तुम्हारे लिए इस दीन को पसंद कर लिया है, फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, लिहाजा देखो जब तुम्हारी मौत आए, तुम्हारी वफात हो, तो क्या हो, तुम मुसलमान रहो। अपनी औलाद को हम कितनी मरतबा बोलते हैं, महीने में, 15 दिन में, 1 हफ्ते में? हमें अपने ईमान, अपने इस्लाम की खबर नहीं है। हमारे ईमान का ग्राफ क्या है, लेवल क्या है, घट रहा है, बढ़ रहा है, ज्यादा हो रहा है, कम हो रहा है, क्या हो रहा है, हमें अपने ईमान की खबर नहीं है। अपने बच्चों को क्या नसीहत करेंगे, क्या तरबियत करेंगे? ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बच्चों की तरबियत की, इसहाक अलैहिस्सलाम, उनके बाद याकूब आए, याकूब के बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम का भी तज़किरा अल्लाह ने किया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फौरन बाद पोते हैं याकूब अलैहिस्सलाम। कैसी तरबियत हुई है, आप देखें कि मरजुल मौत में है, मरने वाले हैं, इंतकाल करने वाले, अपने बच्चों से कहते मा ताबुदूना मिन बादी, मेरे बाद किसकी इबादत करोगे? हमारे यहां बच्चा 15-16 साल का हो गया तो माँ बाप बाज दफा बात करते हुए डरते हैं कि उल्टा जवाब देगा ये, और शादी हो गई तो फिर उसके बाद तो चलो खलास। नहीं, आपका काम आपके होशो हवास के कायम होने तक बाकी है। ठीक है, वो मुकल्लफ हो गया है, बालिग हो गया है, जिम्मेदार हो गया है, सब कुछ, लेकिन बहैसियत बाप अगर आप कोई कमी, कोताही, गलती देख रहे हैं तो आपको नसीहत करना है, बताना है, और साथ ही साथ दीन पर, तौहीद पर बाकी रहने की नसीहत करते रहना है, जैसा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका था। एक और चीज़, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो नुमाया खूबी है, बेहतरीन खूबी है, वो क्या है? नंबर 8, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बीवी, बच्चों और रिश्तेदारों की फिक्र करने वाले थे। अपनी बीवी की भी, अपने बच्चों की भी, और अपने रिश्तेदारों की फिक्र करने वाले थे। बीवी बच्चों का तस्करा हम अभी और आगे करेंगे जब दुआओं का तस्करा करेंगे। रिश्तेदारों की फिक्र कैसे करते थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम? देखें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के यहाँ मेहमान आए, उसका भी तस्करा भी हम कर रहे हैं। तो मेहमान आए, उन्होंने आने का मकसद बयान किया, पूरी तफसील, जब पता चला फरिश्ते जाने लगे तो कहा कि हम लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती को हलाक करने के लिए आए हुए। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की जो बस्ती है उसको हलाक करने आए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कौन थे लूत अलैहिस्सलाम? भतीजे थे, भतीजे थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। अच्छा, आप देखें, आपकी नेकी आपको हमेशा के लिए जिंदा कर देती है। लूत अलैहिस्सलाम किसके बेटे थे, किसी को पता है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे अगर लूत अलैहिस्सलाम, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का गोया कि कोई भाई भी था। इसहाक तो बेटे हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भाई के बेटे, भतीजा किसको बोलते हैं? भाई के बेटे को। तो लूत अलैहिस्सलाम किसके बेटे हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भाई कौन है, किसी को पता है? नहीं, किसी को पता ही नहीं है। क्यों? इसलिए कि उनका शुमार नेक लोगों में नहीं है। आपकी नेकी, आपकी खैरखाही, आपका तौहीद पर जम जाना, ये आपको जिंदा व जावेद बना देता है। सारे लोग जानते हैं लूत अलैहिस्सलाम नबी हैं, रसूल हैं, और क्या है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं। जैसे हमारे समाज में होता है ना कि इंसान अपने आप को उससे जोड़ता है जो फेमस हो, मशहूर हो, अच्छा हो, नेक हो। इसीलिए किसी गांव का आलिम या कोई और इंसान किसी भी फील्ड में मशहूर हो जाए तो लगे अब फला के गांव का हूं मैं। अपने अब्बा का गांव बताता? नहीं। मैं किसका बेटा हूं बताता? नहीं। वो फला साहब जो वहां उन्होंने IAS का कोर्स किया, पास किया एग्जाम, और फला आलिम है, आलिम साहब है, मैं उनके गांव का हूं और वो दूर के मेरे रिश्तेदार है, कोई रिश्ता नहीं है। लेकिन फिर भी अपने आप को जाहिर करने के लिए बंदा क्या बोलता? वो मेरे दूर के रिश्तेदार। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे लूत अलैहिस्सलाम, लेकिन उनके अब्बा कौन है लूत अलैहिस्सलाम के नहीं पता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने रिश्तेदारों से कितने अटैच हैं, कितनी फिक्र है। जो फरिश्तों ने काम लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती को गिराने, तबाह करने के लिए जा रहे हैं, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? इन फीहा लूतो। अरे, उस बस्ती को हलाक करने जा रहे हैं, वहां लूत भी रहता है। फिक्र, फिक्र देखे। और आज हमारे यहां रिश्तेदारियों का क्या मसला? कोई एक चीज हो गई, सारी रिश्तेदारियां खत्म, सारे ताल, कोई नहीं जाएगा। भाई, मसला तुम्हारा है, बैठकर हल करो। अपने मसले की वजह से अपनी औलाद को रोकना, बीवी को रोकना, घर वालों को रोकना, फला के घर नहीं जाओगे, ये क्या बात हुई?
قال ان فيها لوطا لوط ہے وہاں قالوا نحن اعلم بمن فيها کہا ہمیں بتا رہے ہو ہمیں پتا ہے کہ وہاں لوط ہے کون ہے ہمیں پتا ہے لننجینہ واہلہ الا امرأتہ ہم انہیں بھی بچا لیں گے ان پر ایمان لانے والوں کو بچا لیں گے سوائے کس کے ان کی بیوی کے سوائے ان کی بیوی کے کیوں کانت من الغابرین وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے کیوں وہ اپنے شوہر کی خیانت کرنے والی تھی اور وہ اپنے شوہر کی بات کو اپنے شوہر کے گھر میں آنے والے مہمانوں کے بارے میں قوم کے لوگوں کو جا کر کے بتانے والی تھی تو ابراہیم علیہ السلام کی فکر ہے اپنے رشتہ داروں کی اپنے خاندان کی اور اپنے نسل کی ہمیں بھی فکر کرنی چاہیے چاہے دنیاوی حساب سے ہو یا اخروی حساب سے ہو اگلی چیز کیا ہے اس میں نمبر 9 مہمان نوازی کے آداب کا خیال رکھنے والے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام مہمان نوازی کے آداب مہمان آئے گھر میں تو ایسا نہیں کہ آپ یہاں چلے گئے یہ یہاں چلے گئے وہ وہاں چلے گئے مہمان اکیلا بیٹھا بعض دفعہ کسی گھر میں چلے جاؤ تو ڈرائنگ روم میں اکیلے بیٹھنا پڑتا سوچتے کیا کرنے آ گئے تھے آپ نہیں اس سے پہلے بھی شاید میں نے کہا بعض سیٹھ لوگ ہوتے ہیں کئی جگہوں پر جمعہ پڑھانے جاؤ میں یہ بات اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ وہ جو ہے میرے اندر کھانے کی کوئی حوث ہے یا کوئی اور چیز کی کسی حوث ہے کھانے پورا یہ ہمارا گوڈاؤن ہے یہ ہماری دکان ہے یہ ہماری زمین ہے یہ مسجد ہم نے بنوائی ہے ہمارے فلاں رشتہ دار نے بنوائی یہ ہمارا گھر ہے گھر میں لے کے جاتے ہیں کیا کھلاتے ہیں چکن کیا کھلا رہے ہیں چکن وہ جس کو کھانے سے صحت اچھی نہیں خراب ہوتی جو خود اچھی نہیں وہ آپ کو صحت کیسے دے گی سارے لوگ کھا رہے ہیں چکن آپ یہ سب دکھا رہے ہو 700 کے بکرے کا گوشت نہیں لا سکتے کیا فائدہ ہے ساری دولت کا مہمان نوازی کے آداب آپ کو نہیں معلوم ابراہیم علیہ السلام کے گھر مہمان ہے انسانی شکل میں فرشتے تھے ابراہیم علیہ السلام السلام کو سلام کیا جواب دیا ابراہیم علیہ السلام نے فوراً گئے ابراہیم علیہ السلام السلام ایک بچڑا ذبح کیا اور گھر میں دیا پکاؤ پکا کر کے لا کر کے پیش کر دیا یہ ہمارے یہاں کیا بولتے ہیں ٹھنڈا لوگے کی گرم ہے نا اب تو پانی بھی بعض جگہوں پر پوچھتے نہیں لوگ کافی چلے گی کہ ٹی اب تو ٹی میں بھی اتنی ورائٹی آ گئی دودھ والی کی بلیک ٹی پودینے کی یہ وہ پتہ نہیں کیا کیا ایک عام چیز ہونی چاہیے اس میں جو بہتر چیز ہے آپ بہتر دیں گے نا تو کوئی آپ کو نہ نہیں بولے گا لوگ کولڈ ڈرنک پوچھتے ہیں کولڈ ڈرنک بھی پینے کی چیز ہے کولڈ ڈرنک پینے کی چیز ہے وہ صاف کرنے والی چیز ہے آپ پی رہے ہیں اس کو آپ پی رہے ہیں شوق سے پی رہے ہیں اپنی صحت خراب کر رہے ہیں پینے کی چیز ہے ہی نہیں وہ مزے کے نام پر بنا دیا آپ مزے کے نام پر پی رہے ہیں ہاضمے کے لیے ہاضمے کے نہیں آپ کی صحت کو خراب کرنے کے لیے آپ کو بیمار کرنے کے لیے یہ مہمان نواز ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور بعض دفعہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اتنے مہمان نواز تھے کہ مہمان تلاش کرتے تھے کوئی بھی مل جاتا تھا مسافر پکڑ کر لے آتے تھے گھر میں جو کچھ ہے پیش کر دیا کرتے تھے اسی لیے ان کی اس صفت کو ان کی اس خوبی کو اللہ رب العالمین نے سورہ ہود میں بھی ذکر کیا ہے 12:12 میں سورۃ الحجر میں بھی ذکر کیا ہے 14 میں اور آپ دیکھیں سورۃ الزاریات میں بھی 26 میں اور 27 کا بھی ابتدائی حصہ اللہ رب العالمین نے انہی کے بارے میں ذکر کیا یہ عظیم خوبی یہ عظیم چیز نہ ہوتی اللہ کئی جگہوں پر قطعی طور سے اس کا تذکرہ نہیں کرتا تو مہمان نوازی کے آداب سیکھیے کہ مہمان گھر میں آئے تو اس کے ساتھ ہم کو کیسا سلوک کرنا ہے اس کے ساتھ کس طریقے کے معاملات ہمیں اختیار کرنا چاہیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مہمان نوازی کے آداب کا خیال رکھنے والے تھے نمبر 10 یہ بہت بڑا اور بہت اہم جو ہے صفت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی کہ نسل کے لیے گھر کے لیے علاقے کے لیے ملک کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعائیں کی سورہ ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کے نام پر سورہ ہے لیکن آپ دیکھیں ان کی زندگی کی کسی اور چیز کا اللہ نے تذکرہ نہیں کیا کسی اور چیز کا اللہ نے تذکرہ نہیں کیا آیت نمبر غالباً 35 سے لے کر کے 42 تک یہ 7-8 آیتوں میں اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کیا ہے ان کے نام پر جو سورہ ہے اس میں کوئی اور چیز نہیں ان کی زندگی کے کسی ایک پہلو کا تذکرہ نہیں کیا سوائے ایک کے کیا ہے دعائیں
शुरू कर रहे हैं, रब्बि जअल हाज़ल बलदा आमिना, ऐ मेरे रब इस शहर को अमन अमान वाला शहर बना दे। आपने अपने मुल्क के लिए दुआ किया, यहां से खतीब साहब ने दुआ किया, आपने आमीन कह दिया, हमारी जिम्मेदारी खत्म है, नहीं खत्म है। मुल्क की, इलाके की सालिमियत के लिए, अमनो शांति के लिए दुआएं करना चाहिए। खाली जाकर के वोट डाल देने से नहीं होता कुछ, ये तो एक जिम्मेदारी है ही है, वो तो अदा ही करना चाहिए, लेकिन उससे बढ़कर के जो अहम काम है दुआएं भी करना चाहिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ए अल्लाह इस शहर को अमनो अमान वाला बना दे। दुआ कबूल हुई कैसे, कि ऐसे कबूल हुई कि उस जगह से ज्यादा अमन और शांति वाली जगह कोई और नहीं, इतनी शांति कि दज्जाल जैसा अजीम फितना भी वहां दाखिल नहीं हो सकता, ताउन की बीमारी नहीं दाखिल हो सकती। आप देखें कितनी खूबियां हैं उस जगह की, उस शहर की, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ। और क्या कहा आगे, वजनुबनी वबनी अन नअबुदल असनाम, मुझे और मेरी औलाद को बुतों की इबादत से बचा ले। दुआ किया आपने कभी, ऐ अल्लाह मेरी जुर्रियत को, मेरी नस्ल को, मेरी औलाद को हर किस्म की बुतपरस्ती, शिर्क से, खुराफात से अल्लाह महफूज कर दे। ये दुआएं करना चाहिए। और आगे बढ़े तो अल्लाह से कहा, जब छोड़ करके आए अपनी बीवी हाजरा और बेटे इस्माइल को पलटने लगे, तो अल्लाह से दुआ किया, अल्लाह अपनी औलाद को ऐसी जगह छोड़कर जा रहा हूं जहां कोई नहीं रहता, एक परिंदा भी वहां नहीं रहता, लेकिन मुझे यकीन है कि कल को यह शहर आबाद होगा। अल्लाह छोड़कर इसलिए जा रहा हूं ताकि यहां नमाज पढ़े। अल्लाह इस जगह की मोहब्बत लोगों के दिलों में डाल दे, और अल्लाह यहां के लोगों को फलों की रोजी अता फरमा ताकि ये तेरी नेमतों पर तेरा शुक्रिया अदा करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई। आप देखें आपके जहन में कोई खराब से खराब आदमी भी होगा वहां का ना, वो भी नमाजी है, नमाज से समझौता नहीं करते, वो दुकानें बंद, सब बंद, पास मार्केट में तो ऐलान करने वाले भी आते हैं, मार्केट बंद करो नमाज का, अस्सला अस्सला अस्सला। और वहां की मोहब्बत कैसी है कि एक गरीब से गरीब बंदा भी वहां जाने के लिए मचलता है, मचल वो काबे की तस्वीर देख ले तो उसके दिल में एक अलग सी मोहब्बत जाग करके आती। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ। और फल तो ऐसे ऐसे, फ्रूट्स ऐसे ऐसे कि आप यूरोप अमेरिका तक चले जाएं वो फल दस्तयाब नहीं है जो वहां उस शहर में दस्तयाब है। हर मौसम में, मौसम कोई भी हो, सारे फल, हर किस्म के फल फ्रूट वहां दस्तयाब है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ। आगे बढ़े, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने लिए, अपनी औलाद के लिए नमाज कायम करने की दुआ मांगी, अल्लाह मुझे और मेरी औलाद को नमाज कायम करने वाला बना दे। और आगे दुआ किया कि अल्लाह मुझे माफ कर दे, मेरे माँ बाप को माफ कर दे, और तमाम मोमिनों को माफ कर दे। कब, यौम यकूमुल हिसाब, जिस दिन हिसाबों किताब कायम होगा। हमारे लिए भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआएं की। हम क्या समझते हैं, अरे फला के लिए क्यों दुआ करूं, उसका काम हो जाएगा, है नहीं, उसका फायदा हो जाएगा। यहां से कभी किसी की बीमारी की सेहतयाबी के लिए दुआ करते हैं, इमाम साहब ऐलान करते हैं फला साहब बीमार हैं, दुआ करो अल्लाह शिफा दे। इमाम साहब ने तो दुआ किया, हमने आमीन कह दिया, अलग से आपने दुआ किया, किया आपने? कई बार आपके सामने बात कर चुका, हम लोग क्या कहते हैं, दुआ में याद रखना, है ना, कितने लोग याद रख रहे हैं, सब बोलते हैं एक दूसरे को, दुआ में याद रखना, दुआ में याद रखना, कौन याद रख रहा, इल्ला माशाल्लाह, कोई याद रख रहा है तो याद रखना। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, उनकी खूबी है, खूबी नंबर 10 कि अपनी नस्ल, घर, इलाके, मुल्क और तमाम मुसलमानों के लिए उन्होंने दुआएं मांगी हैं। नंबर 11, किसी भी सिचुएशन, किसी भी किस्म के हालात में मायूस ना होने वाले थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। मायूस नहीं होना आपको किसी भी सिचुएशन, हालात कैसे भी हो। आपको क्या लगता है, एग्जिट पोल ये बता रहा है, ये बता रहा है, जब तक ये वीडियो अपलोड होगी तब तक रिजल्ट भी आ जाएंगे, अल्लाह खैर का मामला फरमाए, लेकिन मायूस नहीं होना आपको, फला ये कह रहा, फला ये कह रहा, कहने दो, वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह ना चाहे, कुछ नहीं होता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर ये जो मेहमान आए थे ना फरिश्ते, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा क्यों आए हो, जब पता चला फरिश्ते, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से उन लोगों ने कहा, इन्ना नुबश्शिरुका बिगुलामिन अलीम, हम आपको एक बच्चे की खुशखबरी देने के लिए आए। इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हो चुके थे हजरत हाजरा से। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पहली बीवी कौन है,
सारा हैदराबाद में है, एक बादशाह ने लौडी तोहफे में दी थी, वही हाजरा थी, सारा को दिया था, सारा ने बाद में शादी करवा दी, अपने शौहर के साथ नेकी किया, तो शौहर के साथ नेकी करने का क्या फायदा हुआ, अल्लाह ने उनको औलाद दे दी। सारा को औलाद नहीं थी, औलाद की खातिर मिलने वाली लौडी अपने शौहर के लिए कुर्बान कर दिया, निकाह करवा दिया, अल्लाह ने बेटा इस्माइल दिया हाजरा से। सारा को बुरा लगा होगा ना, औरत जात है, मेरे से तो बेटा भी नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, औलाद नहीं हुई, मैंने कुर्बानी दी फिर भी कुछ नहीं हुआ। वो नबी की बीवी से ख्याल जहन में आ भी जाए तो फिर इजहार नहीं होता, लेकिन कुर्बानी दिया था तो अल्लाह ने कुर्बानी की लाज रखी और इनको भी एक बेटा दिया। फरिश्ते आए, हम आपको खुशखबरी देने हैं। किस बात की खुशखबरी, सारा खड़ी थी हंसने लगी, फदहिकत, हंसने लगी, फबशरनाहा बिइसहाक, फरिश्तों ने इसहाक की खुशखबरी सुनाई कि आपके यहाँ एक बच्चा होने वाला। या वैलता अली दुआन अजूज हूँ वहादा बाली शेखा, सारा कहने लगी अफसोस इस उम्र में मेरे यहाँ औलाद, या वैलता अली दुआन अजूज, मेरा ये शोहर बूढ़ा हो गया है, मैं बूढ़ी हो गई हूँ, इन हादा लशयउन उजाब, ये तो बड़ी अजीब गरीब बात। रिश्तों ने क्या कहा, ताजबीन मिन अमरिल्लाह, अल्लाह के फैसले पर ताज्जुब किस बात का, व रहमतुल्लाहि अलैकुम, अकालू ताजबीन मिन अमरिल्लाहि रहमतुल्लाहि अलैकुम व बरकातुहु अहलल बैत, अल्लाह की रहमत है बरकत है तुम्हारे घर में कि तुम्हारे शौहर को बुढ़ापे में अल्लाह ने तुम्हारी सौकन से इस्माइल दिया, और अब तुम्हें जब हम खुशखबरी देने के लिए आ रहे हैं तो तुम ताज्जुब कर रही हो, तुम्हें तो ताज्जुब नहीं करना चाहिए, तुम्हारे घर में बरकतें और रहमतें। अच्छा ये बातें तो सारा ने कही, इब्राहिम अलैहि सलाम ने क्या कहा, इब्राहिम अलैहि सलाम कहते अबशरतुमुनी अला अम्मसनी अलकिबर, हे बूढ़ा हो गया हूं अब इस बुढ़ापे में खुशखबरी देने, फबीमा तुम्हें शुरू हो, किस चीज की खुशखबरी की बात कर रहे हो, जैसे हमारी जबान में बोलू तो दिमाग उमाग तो ठीक है, क्या बात कर रहा है नी। इब्राहिम अलैहि सलाम ने वही बात मुहज्जब अंदाज, नबी थे मुहज्जब अंदाज, आला बशर तुमूनी अला मसल, ओ बूढ़ा हो गया हो दिखाई नहीं दे रहा इस उम्र में खुशखबरी, वभी मत बशर, किस बात की खुशखबरी। फरिश्ता ने क्या कहा, कालू बशरना का बिल हक, यकीन कीजिए हम आपको हक और सच्चाई के साथ खुशखबरी दे रहे हैं। आगे क्या कहा, फला तकुम मिनल कान, ये हमारा पॉइंट, फला तकुम मिनल कानितीन, हमारी खुशखबरी सच्ची है लिहाजा आप मायूस लोगों में से मत हो जाइए। अच्छा बात जब अपनी जात तक थी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कबूल कर रहे हैं, जवाब दे रहे हैं जवाब, लेकिन जब इन्हें लगा कि फरिश्ते कुछ गलत समझ रहे हैं, मेरे अकीदे पर बात आ रही है, अल्लाह पर मेरे ईमान के मुतालिक बात हो रही है, सुनो मैं यकनतु मिन रहमति रब्बिहि इल्ला अद्दालून, कि अल्लाह की रहमत से सिर्फ गुमराह मायूस होते हैं, मुसलमान मायूस नहीं होते, और सुनो मैं गुमराह नहीं हूं, मैं अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हूं। जिंदगी की किसी भी सिचुएशन हालात में आपके खिलाफ ही कितने हालात क्यों ना हो, आपको मायूस नहीं होना है। उम्र 80 साल से जायद हो गई है, बीवी को भी लग रहा अब बच्चे नहीं होंगे, शौहर को भी लग रहा है इस उम्र में औलाद नहीं होगी, अल्लाह ने एक नहीं दो दो औलाद से हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नवाजा। ये ईमान का फायदा है, अल्लाह पर मुकम्मल यकीन का फायदा है। तो ये नंबर 11। नंबर 12, औलाद को अहमियत देने और मशवरा करने वाले थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हमारे यहां मां बाप की मेंटेलिटी पता नहीं क्या क्या है कि अच्छा 30 साल का भी हो गया साइड रखते हैं, उसके अपने निकाह में भी उससे मशवरा नहीं करते। क्यों भाई, उसका निकाह कर रहे हो ना, बालिग हो गया हो या बालिग हो गए, मशवरा करो उससे, पूछो उससे उसकी मर्जी, ये हमारी शरीयत इजाजत देती है। हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम बच्चा छोटा ख्वाब देख रहे हैं कि ज़बह कर रहा हूं अपने बच्चे को, वो बच्चा जो मन्नतों समाजतों दुआओं के बाद पैदा हुआ, बुलाया अल्लाह के फैसले पर अमल करने से पहले बच्चे को बुलाया, क्या कहा, या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहुक फंदुर माज़ा तरा, अपनी औलाद को अहमियत दीजिए वरना आप बूढ़े हो जाएंगे, आपकी औलाद आपको अहमियत नहीं देगी, नहीं देगी अहमियत। बाज माँ बाप शिकायत करते कि हमारा बच्चा हमारी बात नहीं सुनता, क्यों, इसलिए कि आपने खुद अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारी। हर जगह औलाद बुरी नहीं होती,
माँ बाप भी बुरे हो सकते हैं, तरबियत करने में फर्क आ सकता है और दीगर चीजों में फर्क आ सकता है। तो आपको ना अपनी औलाद को अहमियत देना पड़ेगी, मशवरा करना पड़ेगा, खास तौर से उनके अपने मामलात में। यूरोप वगैरह में देखें, अगर बंदा जो है बिजनेसमैन है, वो 15, 16, 17, 18 साल के बच्चे को पढ़ रहा होता है और साथ ही साथ उसे अपने बाप से बिजनेस में ट्रिक्स और मशवरे और सारी चीजें तजुर्बे मिलते रहते हैं, और वो बच्चा 20, 25, 30 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते अगर बिजनेस ठीक ठाक चल गया तो करोड़ों तक का मालिक हो जाता वो। हमारे यहां तो नहीं, पढ़ाई जब तक मुकम्मल नहीं होगी कुछ नहीं होगा, पैर पर खड़े होंगे कब तक, 35 साल। जिंदगी क्या बचती है, थोड़े दिन और रुक जाओ, जिंदगी से ही चले जाओगे। 35 साल में शादियां कर रहे लोग फख्र से, घर क्या फायदा शादी का, 20 साल तो गंवा दिए बालिग होने के बाद। आप अपनी औलाद को अहमियत दीजिए, मशवरा कीजिए। छोटा सा बच्चा अभी दौड़ने के लायक हुआ है, 4, 5, 6, 7 साल आप जो भी कह ले इस एवरेज में, मैंने देखा है अपने हाथ से तुझे जबा कर रहा हूं। फंजूर, देख ले, गौर कर ले, सोच ले, माजा तरा, तेरा क्या ख्याल, तू क्या कहता है, करूं नहीं करूं। इससे पहले हमने क्या कहा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करने वाले थे, बेहतरीन तरबियत का नतीजा जाहिर हुआ, औलाद से मशवरा किया, अहमियत दी औलाद को, तो औलाद पलट कर क्या जवाब देती, या अबती फाल मा तुमर, अबू जान आपको हुक्म मिला है, आप वो काम कर जाइए जिसका हुक्म आपको मिला, मेरी बात सतजिदुनी इंशा अल्लाह मिन अस्साबिरीन, मैं आपका बेटा हूं, आप सब्र करने वाले हैं, मैं भी सब्र कर जाऊंगा और इंशा अल्लाह आप मुझे सब्र करने वाले पाएंगे। औलाद को अहमियत दीजिए, मशवरा कीजिए, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ये काम करने वाले थे। नंबर 13, बर्दाश्त करने और वादा वफा करने वाले थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हमारे यहां बर्दाश्त का मादा नहीं, आजकल सरासी बात पे नाराजगी, चिल्लम पुकार, अब तो मस्जिदों में भी लड़ाइयां हो रही, सुभान अल्लाह, मस्जिदों में भी लड़ाइयां हो रही। बाज दफा किसी का फोन बज जाए, कोई एक ना एक तो चिल्ला दे, दो बंद करके रखना चाहिए ना, अरे भाई भूल गया, ठीक है बंद करके रखना चाहिए, हमें भी गुस्सा आता है, लेकिन हर गुस्सा जाहिर करने का नहीं होता, कुछ बर्दाश्त करने का भी होता। कुछ लोग कहते नहीं गलत बात मुझसे बर्दाश्त नहीं होती, अच्छी बात बर्दाश्त होती है, बात बर्दाश्त गलत ही की जाती है, अच्छी बात कोई बर्दाश्त करता है, गलत बात ही बर्दाश्त करना असल चीज है, हाँ उसको हैंडल कैसे करना है ये फिर एक दूसरी चीज है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बर्दाश्त करने वाले, आप देखिए हर जगह पर बर्दाश्त किया, हर जगह पर, हर जगह बर्दाश्त किया, इसीलिए अल्लाह ने क्या कहा, इन्ना इब्राहीम लअवाहुन हलीम, हलीम का एक माना होता है बुर्दबार, बर्दाश्त करने वाला, चीजों को सही तरीके से हैंडल करने वाला। अल्लाह की एक सिफत भी अल हलीम, अल्लाह से ज्यादा कोई नहीं है जो चीजों को बर्दाश्त करता हो, हमारी एक गलती पर अल्लाह पकड़ना चाहे पकड़ ले, लेकिन उसका क्या मामला, वयाफू अन कसीर, वो माफ करता रहता है, वो माफ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी खूबी थी, अब्बा ने डांटा झिड़का, क्या कहा, लअर्जुमन्नक वहजुरनी मलिया, इब्राहिम ये क्या रोज रोज लगा रखा, नसीहत करता रहता है, बोलता रहता है, बाज आ जा वरना पत्थर से मार मार कर हलाक कर दूंगा, चल छोड़ मुझे ऐसे निकल जा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम निकल गए, एक लफ्ज पलट कर जवाब नहीं दिया अब्बा को। हमारे यहां तो अब औलाद इतनी बड़ी बड़ी हो गई है कि बाप भी कुछ बात कह दे तो औलाद को बर्दाश्त नहीं होता है, नहीं, यही औलाद बाप के सामने हो सकता ना बोलता, लेकिन साइड में जाकर बूढ़ा सठिया आ गया, हाँ ऐसी औलाद है ऐसी औलाद, ऐसी औलाद है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का क्या मामला था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को घर से निकाल दिया अब्बा ने, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं अब्बू जान सअस्तगफिरु लका रब्बी, मैं आपके लिए इस्तगफार करूंगा कि अल्लाह आपको माफ कर दे, मैं आपके लिए मगफिरत के अल्लाह से दुआ करूंगा, करते रहे करते रहे करते रहे, यहां तक कि अल्लाह ने मना कर दिया। क्यों मना किया, इसलिए कि इब्राहिम के अब्बा शिर्क पर मरे, शिर्क पर इंतकाल हुआ, और किसी भी मुशरिक शिर्क पर मर जाने वाले के लिए इस्तिग़फ़ार करने की गुंजाइश हमारी शरीयत में नहीं। वमा कान इस्तिग़फ़ारु इब्राहीम लिअबीही इल्ला अन मौईदतिन वअदहा इय्या, इब्राहिम अलैहि सलाम अपने अब्बा से वादा करके आए थे कि अब्बू जान आपके लिए इस्तिग़फ़ार करूंगा, करते रहे करते रहे करते रहे, फलम्मा तबय्यना लहू अन्नहु अदुव्वुन लिल्लाह
तो जब ये बात वाजे हो गई इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने कि उनका अब्बा तो उनके रब का माबूद का अल्लाह का दुश्मन है, तबर्रा अमिन, तो अपनी बराअत का ऐलान कर दिया, कहा नहीं अब इस्तग़फ़ार नहीं, इन्ना इब्राहिम अलाउवाहुन हलीम। आप सोचे एक नेक औलाद अगर अपने बाप के लिए दुआ करना छोड़ दे, ये कितना बड़ा खसारा है एक बाप के लिए, कितना बड़ा खसारा है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बर्दाश्त करने वाले थे, वादा वफा करने वाले थे। आपके ऊपर भी आपके माँ बाप के कुछ हुकूक हैं, आपने गरचे वादा ना किया हो लेकिन ये बाय डिफॉल्ट है, आपको अदा करना ही करना है और आपको ये वादा वफा करना चाहिए जैसा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किया। नंबर 14 कि अपने वालिदैन की फिक्र करने वाले थे, जो बात इसी में तकरीबन आ गई लेकिन अलग से आप देखें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जहाँ दुआएं मांगी हैं ना वहाँ अपने माँ बाप को ख़ास तौर से मेंशन किया है, रब्बना इग़फिर ली वली वालिदैया, ख़ास तौर से मेंशन किया, ऐ अल्लाह ऐ मेरे रब मुझे माफ़ कर दे, मेरे माँ बाप को माफ़ कर दे। ये अलग बात है कि एक्सेप्शन के बाद अब माँ बाप मग़फ़िरत में दाखिल नहीं है, लेकिन ये दुआ दुनिया के तमाम मुसलमानों को इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे गए कि लोगों जैसे अपनी फिक्र करते हो ना ऐसे अपने माँ बाप की फिक्र करो, रब्बना इग़फिर ली वली वालिदैया। आप अपनी फिक्र कर रहे हैं तो आपके ऊपर लाजिम है कि आप अपने माँ बाप की भी फिक्र करें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम इसकी फिक्र करने वाले थे। और एक आखिरी चीज जो इसमें है वो है नेमतों पर शुक्र अदा करने वाले इब्राहिम अलैहिस्सलाम। अब देखें ऐसा नहीं है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में औलाद मिल गई तो हाँ ठीक है हो गया, अच्छा नहीं, नेमत मिले तो शुक्र अदा कीजिए, कोई भी नेमत छोटी बड़ी जैसी भी अल्लाह का शुक्र अदा करना वाजिब है। क्या शुक्र अदा किया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहबली अलल किबरी इस्माइल व इसहाक, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने मुझे बुढ़ापे के बावजूद इस्माइल और इसहाक से नवाजा, इन रब्बी लसमीउ दुआ, बेशक मेरा रब दुआओं का सुनने वाला है, दुआओं का सुनने वाला है। और इसी उनकी सिफत को अल्लाह ने खास तौर पर मेंशन किया सूरतुन नहल में, शाकिरल लिअनअमि, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह की नेमतों पर शुक्र अदा करने वाले थे। तो ये चंद सिफात खूबियाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, 15 अजीम सिफात और खूबियों का तस्करा किया गया, बातें बहुत सारी हो सकती हैं, एक समंदर है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में बोलने के लिए, लेकिन ये बातें खुलासे के तौर पर कह लीजिए आपके सामने पेश की गई हैं ताकि आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मकाम को, उनके मर्तबे को, उनकी अजमत को समझें और उनकी जो खूबियाँ जो सिफात हैं वो अपने अंदर हमें पैदा करने की कोशिश करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया इकराम जो हैं उनके हुकूक अदा करने की अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको तौफीक दे, उन पर ईमान रखने की तौफीक दे और हमें कुरान और हदीस की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबी करीम, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।